हाय हेलो नमस्कार गुड मॉर्निंग मम्मीनु मोर यूट्यूब चैनल मिनस कुकिंग सुकिंग को आपण को स्वागत मु आज आपण गोटे जो आपण पालुओ जानी समस्ते तो पालुओर गोटे रेसिपी करके देखेबी जोटा कि आपण भी घरे करी खाई ऑलरेडी तो मु एमती पालुओर मु यही टाइप भाजे घरे करे तो आसतु जान नवा तार केमती कौन प्रक्रिया मु करे आसतु जान नवा तार इंग्रेडिएंट्स देखंतु मु पालुओ नहीं चार्टा तो रसुण जीरा कंचा लंका नहीं आ कि अरुआ चाउल ताको टिके पूर्व बतरे देछि गोटे कप अरुआ चाउल तो आम को कौन करवा ना प्रथमे अरुआ चाउल को फास्ट ए मिसेकी लंका जीरा और रसुण रे बाटी दबा आम पालुओ को चोपा छड़ेबा तो चोपा छड़े को आम राउंड करके काटिबा तो आसतु आम काटिबा देखंतु पालुओ को आम फास्ट चोपा छड़े देबा भल से एमती भाव चोपा छड़े देबा देखंतु मु चोपा सब छड़े देली भल भाव छड़े देली चोपा देखंतु एमती सब आपण माने छड़े देबे तापर छड़े सरला परे देखंतु ये जो रिंग रिंग टाइप रो स्क्वायर भलिया आइछि आपण मान को भी किसी कष्ट पड़ोनी तो यू काटिबे आपण गोल गोल करके तो ठीक अच्छे आसत मुझे काटिकी आपको देखा देखो साइड रो काटिदेबे एमती गोल गोल कर काटिबे किसी आप कष्ट करने को भी पड़ोनी ये साइज आप काटिदेबे पतला भी करले चलो आपण मैंने जदि पतला चाहते पतला भी करें देखो आम एमती टाइप पालुओ काटिदेले तो एक आम एथर रखीदबा टिके प्रेसर रे गोटे सीटी मारदबा लुण हल्दी देकिना तो आम अरुआ चाउल जो रखीचे अरुआ चाउल आउ जीरा रसुण कंचा लंका तो आम ग्राइंड करदबा आसत आम ग्राइंड कर आम प्रेसर कुकर रे को गोटे सीटी दबा तो आम प्रेसर कुकर को लुण हल्दी देकी बसैले तो आसत आम गैस ऑन करके गोटे सीटी देला पर्यंत वेट करवा आदि भी आप कड़े कि डेक्ची भी बसई पारे है कि सीझा दरकार टिके तो मुझे प्रेसर रे सीटी मार देछि तो प्रेसर रे को सीटी मारदेले तो आम एथर ता कभर देदेबा सीटी है पर्यटन आम एक वेट करवा देखो तो सीटी मारदेली दीटा कुकर रे तो आमर एमती हो तो आसतु एक भाजवा आम चाउल जीरा कंचा लंका रसुण को बाटिकी एमती पेस्ट तार बन देछि तो एक भी आम सीझे देचु तो आसतु एक गोलई देबा ता देहरे गोलई देबा तो देखो गोले दे तापर टिके ऐड करवा लंका गुंड कहीं कलर टिके हवाई आम टे लंका गुंड ऐड करवा जो कलर वाला लंका गुंड कहीं जेहेतु आम कंचा लंका ए बाटीचे तो राग ठीक हो तो कलर पाई टिके हल्का लंका गुंड दबा जोटा कि आमर कलर पाई तो स्वाद अनुसार लुण दबा तो आम ए लंका गुंड ऐड करवा काश्मीरी लंका गुंड जोटा कि आमर कलर हम तो राग टोटाल नहीं देखो होगला तो एक आम ए गैस ऑन करवा और पैन बसैला एक भाजवा बसैली पैन आमर गरम हो गले ऑयल दबा देखो तो मुझे सोरिष तेल व्यवहार करछि आपण भी सोरिष तेल व्यवहार करंतु कहीं सोरिष तेल रे भजा कले बहुत टेस्ट लगे देखो आम एमती
गोटे गोटे पकईदेवा। देखो आम एपट होगला तो आम उल्टेदेवा। उल्टेदेवा एपटे टिके उल्टे तापर टिके आ टिके तेल दबा। तापर एक टिके समान छाड़ीदेवा आर पट्टा है पर्यंत। देखु होगला आमर पूरा दी साइड भलरे होगला तो एक आम गोटे प्लेट को ओल्हेदेवा। गोटे प्लेट को ओल्हे देकी एक भात सहित आम आपन खाईपारे आ गरम गरम खाइबे जोटा कि बहुत भल टेस्ट आसीबो। तो चलतु आम एक गोटे प्लेट को ओल्हेदेवा आ गरम गरम खाइबा। मोर पालुआ भजा पूरा रेडी होगला। देखो केते बहुत सुंदर लगुच। आपण एक गरम गरम निज घर तैयारी करंतु गरम गरम खातु। मत गोटे छोट कमेंट दिंतु केमती लगुच पालुआ भजा। तो रही मु मीनू। जय जगन्नाथ। मो चैनल को सब्सक्राइब करने को जमा भी भूलिबे नहीं, लाइक करने को कमेंट करने को टोटाली भूलिबे नहीं। जय जगन्नाथ।